लो जी आप शेक लगे बनाउण। बादाम हो गए, अखरोट हो गए, किशमिश हो गई, दाखा हो गई, जे हो गए की कहते हैं काजू काजू। तो 2 चमचे आप पावांगे पीनट बटर के। बड़ा वधिया पीनट बटर है ये, बेस्ट पीनट बटर वर्ल्ड का मेरे हिसाब नाल। माई फिटनेस बहुत वधिया पीनट बटर है, यूज़ करके देखो एक बारी सारे। तो 2 चमचे आप पीनट बटर के पावांगे जी, 2 तो 3। बहुत भरा मेरे पुछदे आ भाई जी तुसी प्रोटीन किहड़ा यूज़ करते हो। प्रोटीन भी आप प्रो मसल का बे प्रोटीन प्रो मसल स्कूप ये प्रोटीन के पावांगे आप। तो बहुत सारे भरा मेरे पुछदे वीरे मिलू कितों ये मिलूगा जी अपने NST शॉप तो। जलंधर भी शॉप अपनी, एक लुधियाने शॉप NST। तो रेट किसी भी तरह का ब्रांड लेना तुसी उत्थे अवेलेबल ने सारे NST ते। तो मैं टैग करन लग्या NST का पेज तो नंबर पाउण लग्या उन्हां दा। किते भी इंडिया दे विच होम डिलीवरी किते भी तुसी ऑर्डर पा सकते हो। तो ओरिजिनल की गारंटी होगी अपनी 200%। तो रेट की भी गारंटी होगी। एक बार तुसी फोन दूगा NST शॉप तो। ये प्रो मसल भी मैं यूज़ करता रेगूलर करके, जरूर पुछ लो रेट उन्होंने। जो तुम्हें सही लगूगा तो जरूर ट्राई करियो। तो ओरिजिनल की गारंटी थोड़े भरा की होगी। जो तुम्हें लगा भी फेक आ डब्बा मेरे को रख जियो, पैसे वापस थोड़े मैं कर दूँगा। इन्ना का ट्रस्ट है अपने भाई दे आपां नूं भी तुहानूं कोई नकली चीज़ नहीं। तो आपां 2 तो 3 चमचे शहद के डालेंगे, शहद के पावांगे विच डालेंगे कहता जी हिंदी चल रही। इसमें हम 2 तो 3 चम्मच हनी के डालेंगे। जो हनी शॉपों में नहीं मिलता, ये जो घर वाला होता है वो है, जो असली वाला है ये वो है, जो किसी ब्रांड का नहीं है। ये जो जाट लोग होते हैं, हमारे लोग होते हैं जो भाई काम करते हैं फार्मिंग का, उन्हें बनाया है। ये बहुत अच्छा होता है, बेस्ट होता है। तो थोड़ी जी आप शक्कर पावांगे ये जी। अज घट सी शक्कर तां करके घट पाई आ, ज़्यादा पाने होने। शक्कर का ही फायदा जी अपनी गर्मी गुरमी नहीं पैंदी बॉडी के विच ना, क्योंकि इन्नियां चीज़ां गर्म खानियां ज़्यादा डाइजैसट नहीं होंदा हैगा। फिर तुहानूं लूज मोशन ला जाने आ, प्रॉब्लम दूगा, गर्मी हो जूगी। तो वो करके क्वांटिटी थल्लों स्टार्ट करो बिल्कुल, जिवें 5-5 6-6 गिरियां पाए हरेक चीज़ दी ना। फिर हौली हौली वधा लिओ एकदम, तो वो थोड़ी गर्मी पैंदी है बॉडी के विच। बाकी लव यू सारिਆਂ ਨੂੰ। जे किसी भरा ने ये शेक ट्राई करना तो क्वांटिटी अपनी बॉडी के हिसाब नाल रखियो, जिन्ना थोड़ा डाइजैसट हो जाए। ज़्यादा ना पाओ क्योंकि फिर ना ज़्यादा पाओ फिर थोड़ी प्रॉब्लम आऊगी उन्ना। लो जी रेडी हो गया शेक अपना, पी लो फिर जिन्हें जिन्हें पीना जो पीजिए।